ओ नो, ये क्या? ये देखो दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है। ओ नो नो नो, दोनों बेबी देखो दोस्तों थार गाड़ी में लेटा हुआ है। ओ नो, ये देखो दोस्तों दोनों बेबी अपनी मम्मी के गोद में बैठा हुआ है। चलो इसको नीचे रखते हैं। ओ वाह! ओ नो, ये क्या है दोस्तों? ये तो बहुत खतरनाक गाड़ी लग रहा है। चलो बेबी को इसके ऊपर रखते हैं। अरे रे रे रे, देखो दोस्तों हमारा गाड़ी तो जा रहा है। ओ नो, ये तो डोरीमन को धक्का मार दिया है दोस्तों। वाह! ये देखो बेबी के लिए कितना प्यारा प्यारा कार है दोस्तों। चलो इसको कार को आगे बढ़ा देते हैं। ओ नो नो! और ये देखो दोस्तों और एक बेबी के लिए कितना प्यारा सा गाड़ी है। चलो इसको भी धक्का मारते हैं। वाह! ओ नो! ये देखो दोस्तों हमारे पास तो चापाकल है। और ये क्या है दोस्तों? ये तो लायन है। वाह! ये तो बहुत खतरनाक है दोस्तों। ओ नो! ये तो बेबी के पास चला गया। बेबी तुमको डर नहीं लगता? चलो तुम यहाँ पर रहो। ओ नो नो! यहाँ तो ऊँट है दोस्तों। चलो इसको भी टाइगर के साथ रखते हैं। और इस बेबी को भी घर के पास रखते हैं। वाह दोस्तों! ओ नो, ये देखो हमारा डोरीमन तो घर के पास है और ये बेबी को ढोल सुना रहा है। वाह, कितना प्यारा लग रहा है। बेबी तो बहुत खुश नज़र आ रहा है दोस्तों। ओ नो नो नो, चलो बेबी तुम गाड़ी में बैठ जाओ और तुम यहाँ से। ओ नो, ये तो घर के पास गिर गया है दोस्तों। अरे वाह, ये तो कितना खतरनाक वाला गाड़ी है दोस्तों। ये तो हाथी वाला गाड़ी है। चलो इसको ऑन कर लेते हैं। ओ नो, वाह दोस्तों! अरे रे रे, ये तो फंस जाता है। चलो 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 चलो, ये तो बहुत सुंदर गाड़ी है दोस्तों। ओ नो! और बेबी देखो। अरे वाह! देखो दोस्तों दोनों मम्मी तो यहाँ सोया हुआ है। चलो इसको थार गाड़ी में अच्छी तरह से लेटाते हैं। वाह दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है। ओ नो नो नो, और क्या है दोस्तों? अरे रे, ये तो बहुत मस्ती कर रहा है ये लोग। ओ नो, एक बेबी तो पहले से गिर गया है। चलो इसको फिर से रखते हैं। ओ नो, फिर गिर गई। ओ नो दोस्तों, चलो इसको अच्छी तरीके से लेटाते हैं। वाह, ये देखो हमारा कितना खतरनाक वाला गाड़ी है। चले जाओ तुम। और देखो दोस्तों, वाह ये देखो कितना प्यारा झूला है। चलो इसको चला कर देखते हैं। वाह वाह, देखो दोस्तों कितना प्यारा झूला है। ये तो बेबी के लिए झूला है दोस्तों। ये देखो हमारा बेबी यहाँ पे झूला में झूलेंगे। चलो बेबी तुम झूला के पास रहो, एक इधर और एक इधर। वाह! और देखो दोस्तों, ये तो खतरनाक जानवर बहुत ही आराम से लेटा हुआ है। चलो इसको बंदूक से जगाते हैं। वाह! चलो दोस्तों, हमने तो इसको गोली मार दिया है। ओ नो नो नो! अरे रे रे, डोरीमन इसको, दोस्तों इसको तो टाइगर ने मार दिया है। ओ नो, अभी ये डोरीमन तो जिंदा है। ये तो ढोल बजा रहा है दोस्तों। अरे वाह, ये कितना खतरनाक वाला पीस है दोस्तों। ओ नो नो नो, ये तो पलटी मार दिया है। चलो इसको फिर से यहाँ पर रख देते हैं। वाह, देखो दोस्तों कितना प्यारा मछली है। ओ नो नो नो, और ये देखो दोस्तों हमारा थार गाड़ी आ गया और ये मछली को टक्कर मार दिया है दोस्तों। देखो दोस्तों, थार गाड़ी और मछली का कलर तो सेम सेम है। चलो इसको मछली को थार गाड़ी के ऊपर रखते हैं। वाह, कितना प्यारा लग रहा है। अरे रे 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 रे, देखो दोस्तों हमारा थार गाड़ी तो कितना खतरनाक रास्ता में चलता है। ओ नो नो, अरे ये दो बेबी है दोस्तों, इसका मुंडी कौन ले गया है? ओ नो नो नो, ये तो मछली खा रहा है इसका मुंडी को। अरे मछली, तुम इसके मुंडी खा खा रहे हो। चलो तुम थार गाड़ी में बैठ जाओ, यहाँ पर बैठ जाओ। वाह, तुम चले जाओ। और चलो दोस्तों इसका मुंडी को सेट करते हैं हम लोग। चलो चलो दोस्तों, ये देखो हमने इसका मुंडी सेट कर दिया है। ये देखो दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है। ओ नो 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 नो, चलो दोस्तों। अरे ये देखो बेबी तो बहुत मस्ती कर रहा है दोस्तों। ओ देखो ये मम्मी के पास आ चुका है। चलो बेबी तुम मम्मी के पास चलो। ये देखो दोस्तों हमारा छोटा वाला बेबी तो मम्मी के पास आ गया है। वाह, चलो मम्मी के गोद में रहो। और देखो दोस्तों एक और बेबी है। चलो ये तो अपना नया वाला गाड़ी से जा रहा है। ओ नो नो, ये बेबी तो पहले ही गिर गया है दोस्तों। चलो इसको भी अपने मम्मी के पास पहुंचाते हैं। वाह, कितना सुंदर लग रहा है। ओ नो नो, यहाँ पर देखो दोस्तों, यहाँ तो कितना खतरनाक खतरनाक गाड़ियाँ हैं दोस्तों। ये देखो डोरीमन, बंदूक, और ये देखो कैमल है, और ये देखो लायन। ओ नो, ये तो चापाकल है दोस्तों। चलो लायन को थार गाड़ी में रखते हैं और कैमल को भी थार गाड़ी में रखते हैं। वाह दोस्तों, कितना प्यारा नज़ारा लग रहा है। ओ नो।